आपकी आवाज वॉइस ऑफ एशिया। बार्सिलोना बादशाह और वज़ीर-ए-आज़म को सैलाब मुतासरा इलाके का दौरा महंगा पड़ गया। बादशाह और वज़ीर-ए-आज़म के दौरे के दौरान सैलाब मुतासरीन का एहतजाज, हुकूमत के खिलाफ नारे और बादशाह और वज़ीर-ए-आज़म पर कीचड़ फेंक दिया गया। स्पेन के बादशाह और वज़ीर-ए-आज़म ने एहतजाज के बावजूद शिकायत सुनी।